महिंद्रा थार की ड्रैग रेस होगी जब दमदार कार महिंद्रा स्कॉर्पियो एन से। तो क्या महिंद्रा थार इस रेस को जीत जाएगी या फिर इस मुकाबले को हार जाएगी, ये तो वीडियो में आगे पता चलेगा। उससे पहले अगर आप थार लवर हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और स्कॉर्पियो लवर हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ड्रैग रेस शुरू हुई तो कारों ने अपनी पूरी ताकत लगाई, मगर महिंद्रा स्कॉर्पियो एन ने थार को पीछे छोड़ दिया और इस रेस को जीत गई। वाकई में महिंद्रा स्कॉर्पियो एन ने तो आज जलवा दिखा दिया।